जमिय उलेमा हिंद निजामपूर तर्फे मोहम्मद पैगंबर यांच्या जयंती जयंतीनिमित्त आरोग्य तपासणी शिबिराचं आयोजन करण्यात आलं होतं या शिबिराचं उद्घाटन सरचिटणीस मौलाना शकील अहमद यांच्या हस्ते करण्यात आले यावेळी अध्यक्षस्थानी मौलाना हाफिज तौसीफ तांबोळे होते यावेळी निजामपूर सरपंच शीतल शहा निजामपूर पोलीस स्टेशनचे सहाय्यक पोलीस निरीक्षक मयूर भामरे प्रियदर्शनी थोरात माजी उपसभापती डॉक्टर प्राध्यापक रवींद्र ठाकरे घस बँके संचालक प्रकाश बच्चाव वैद्यकीय अधिकारी डॉक्टर हर्षवर्धन चित्तम हाजी मुश्ताक सुफी डॉक्टर तुराब अन्सारी हाजी बेग सुरैया पठान ताहिर बेग मिर्जा युसुफ सय्यद ॲडव्होकेट अझर शेख डॉक्टर अनस अन्सारी मोहसिन शबीर पठाण आदी यावेळी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते यावेळी मनोगत व्यक्त करताना मौलाना शकील अहमद डॉक्टर तुराफ अन्सारी मौलाना अफजल पठाण यांनी केले यावेळी सहाय्यक पोलीस निरीक्षक मयूर भांबरे यांनी मनोगत व्यक्त करताना मोहम्मद पैगंबर जयंतीनिमित्त मुस्लिम बांधवांना शुभेच्छा दिल्या व पंधराशेव्या हजरत मोहम्मद पैगंबर यांनी जीवनात केलेल्या सेवा कामाची माहिती दिली तसेच जमियतीचे कामाचे, तसे जमियती कामाचे कौतुक करत दरवर्षी विविध सामाजिक उपक्रम घेत असल्याचं देखील त्यांनी सांगितलं म्हणून समाधान व्यक्त केलं आरोग्य तपासणी शिबिराबाबत मार्गदर्शन केलं आरोग्य तपासणी शिबिराला जवळपास पंच्याहत्तर नागरिकांहून अधिक लोकांनी प्रतिसाद दिला ये नंदुरबार स्मिथ हॉस्पिटल के डॉक्टर नरेश शिंदे डॉक्टर भरत पटेल डॉक्टर अर्शला पटेल डॉक्टर प्रशांत शिंदे सह स्टाफ उपस्थित होता मदीने तो में ऐसी फिजा लग रही है कि जन्नत के जैसे आज हवा लग रही है हजरत मोहम्मद साहब का आज जन्मदिन के अवसर पर ईद मिलादुन्नबी का ये त्योहार हम सब मनाते हैं एक दूसरे को शुभकामनाएं देते हैं हाजी साहब ने इतनी सारी शायरी इतनी सारी बातें कह दी तो उनके में अभी हम कुछ कहना मतलब तो समुंदर के सामने भी और पानी भरना जैसा हो जाएगा सर ने बहुत सारी प्यारी शायरी बताई डॉक्टर साहब ने भी बहुत अच्छी यहाँ पर पेशकश की एक नई पहल है ईद मिलाद के तारीख से पिछले साल भी हमारे मुस्लिम भाइयों ने एक ब्लड डोनेशन कैंप का ऑर्गेनाइजेशन किया था ऐसी कुछ चीज़ें होती है जिससे जो हमारे नदी हैं उनकी कुछ जो बातें हैं उनकी जो हमारे कुछ जो पढ़ाई गई बातें हैं उसको हम और से ज़्यादा से ज़्यादा दुनिया में कैसे फैलाएं क्योंकि तो हर चीज़ का एक मकसद होता है आज आप लोगों ने अपने सब मोहल्ले के लिए अपने गाँव के लिए ये जो शिविर रखा है जो कैंप रखा है उसके जरिए से क्या होगा कि जो कोई महिला होगी जो कोई बच्चा होगा जो कोई भी इस इस प्रोग्राम में में कैंप हिस्सा लेगा उसको जो कुछ भी बीमारी है हम गाड़ी की सर्विसिंग कर लेते हैं लेकिन खुद का चेकअप नहीं करते ये हमारी बीमारी है क्योंकि हमको डर लगता है चेक करके कुछ आ जाएगा तो चेक करके कुछ निकल जाएगा तो चेक करके कुछ बंद हो जाएगा कुछ चालू हो जाएगा तो तो इसकी वजह से हम डर जाते हैं और जब वो चीज ज्यादा से ज्यादा बढ़ जाती है तब जाके हम उसके ऊपर ऐतराज करते हैं उसके ऊपर कुछ हम सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करते हैं लेकिन तब तक बहुत देर हो जाती है तो इसीलिए कुछ चीज़ों को पहले से परखना पहले से उसको जानना पहले से उसको डायग्नोसिस करना ये बहुत जरूरी है तो ऐसे किसी कैंप के जरिए अगर होता है जो कि सर ने बताया कि टीबी के लिए भी पाँच रुपए देना पड़ता है ये हमारे हमारे लोगों का ये मतलब अब क्या क्या बुरा पन है क्योंकि अपने ही ट्रीटमेंट के लिए अपने को ही पाँच रुपए देते पड़ते तब जाके वो ट्रीटमेंट लेता है उससे उसका ही इलाज होने वाला है तो ये कैंप के लिए भी लोगों को हमको बताना पड़ेगा कि आप आओ आप आओ अगर नाच गाने का डांस का प्रोग्राम रहे लोग खुद से आगे लेकिन जब ऐसा कोई प्रोग्राम रखता है तो हमको बताना पड़ेगा कि आप आओ ये फ्री में कैंप है ये आपके लिए तो ऐसे नए पहल की नए तो यहाँ पे शुरुआत हुई है और निजामपुर की तारीख से मैं मुस्लिम भाइयों के आपका धन्यवाद करता हूँ कि आपने ऐसा एक नई पहल को शुरुआत किया मैं हॉस्पिटल का भी आपका धन्यवाद करता हूँ हमारे सर का भी धन्यवाद करता हूँ कि आप लोगों ने भी इस कोशिश में उनका साथ दिया और तमन्ना आपकी हर पूरी हो जाए तमन्ना आपकी हर पूरी हो जाए तो मुकद्दर आपका इतना रोशन की आमिर कहने से पहले हर दुआ दू तो इसी सब इसके बाद के साथ सर ने कहा था कि एक दो तो कैदी थे एक ने कहा कि इसकी शायरी सुनने से पहले मुझे मार दो उसी तरह यहाँ से बहुत सारे लोगों को लगता होगा कि इनका सब बंद करने से पहले मेरा चेकअप करा <laughs> तो इसी तौर से अभी ज्यादा कहना अच्छा नहीं होगा आपको जाते जाते एक ही शायरी कहूंगा कि मेरी ईद तू मना ले तेरी मना लो वाली मेरी दे अध्यक्ष जुबेर सय्यद मुजम्मिल मिर्जा राईक पठान अनवर तांबुळी सज्जाद मिर्जा आमिर पठान तौसीफ शेख शरीफ खाटिक अरशद शेख शाकिब पठान नवेश पठान साहिल सय्यद दानिश सैयद शाहरुख मिर्झा तनवीर शेख फैजान शेख मुश्ताक मन्यार फैदान सय्यद आदींनी परिश्रम घेतले होते तर सूत्रसंचालन अय्याज अहमद अय्याज यांनी केले आभार मुजम्बिल मिर्जा यांनी व्यक्त केले प्रतिनिधी परवेज सय्यद माझा महाराष्ट्र न्यूज निजामपूर